मैं हूं बुशरा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। समंदर की तह में आबदोज लापता होने का मामला, कैनेडियन हुकाम का कहना है कैनेडा की हुकूमत की तवज्जो जान बचाने पर है, हम वो सब कुछ करने जा रहे हैं जो हम कर सकते हैं। रूसी नवाज हैकर कैनेडा में तेल और गैस के शोबे को निशाना बना सकते हैं, कैनेडियन खुफिया एजेंसी की जानिब से रिपोर्ट जारी। रिपोर्ट में कहा गया है कि रूस यूक्रेन जंग तक ये सिलसिला जारी रहेगा। अमेरिका का कर्ज 32,000 अरब डॉलर से ज़ायद हो गया, अमेरिकी कर्ज की फीकस औसत 2,44,000 डॉलर, रवां साल अमेरिका का यकम जून से 15 जून तक 572 अरब डॉलर कर्ज बढ़ा है। समंदर में लापता होने वाली आबदोज में सयाहों के बचने की उम्मीदें दम तोड़ने लगी, सयाहों के बचने का इम्कान 1% से भी कम। यूनान कश्ती हादसे के मुकाबले में लापता आबदोज को ज्यादा मीडिया कवरेज देने की मजम्मत। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas, get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. لاپتہ آبدوز کے معاملے پر کینیڈا کے دو وزراء نے کہا کہ کینیڈا کی حکومت کی توجہ جان بچانے پر ہے، ریسکیو آپریشن کی لاگت پر نہیں۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ کینیڈا کے صوبے نیو فاؤنڈ لینڈ کے جنوب میں تقریباً 700 کلومیٹر کے فاصلے پر 5 افراد کے ساتھ لاپتہ آبدوز کی تلاش جاری تھی۔ وفاقی کابینہ کے دو وزراء نے کہا کہ کینیڈا کی حکومت کی توجہ جان بچانے پر ہے، ریسکیو آپریشن کی لاگت پر نہیں۔ آٹوا میں کینیڈین کوسٹ گارڈ کے ذمہ دار وزیر جوائس مرے نے کہا کہ ریاست ہائے متحدہ کی زیر قیادت مشن کے بڑھتے ہوئے بل اس وقت تک غیر متعلق تھے جب تک کہ 6.4 میٹر ٹائٹن آبدوز پر موجود افراد کو بچانے کا موقع موجود تھا، جو ٹائٹینک کے ملبے کو تلاش کرنے کے لیے روانہ ہونے کے بعد اتوار کو لاپتہ ہونے کی اطلاع ملی۔ میرے نے نامہ نگاروں کو بتایا کہ ہم وہ سب کچھ کرنے جا رہے ہیں جو ہم کر سکتے ہیں، ہمارے پاس اس آبدوز کو تلاش کرنے اور لوگوں کو سطح پر لانے کا موقع ہے، مجھے لگتا ہے کہ کچھ بھی نہیں ہے جو بہت زیادہ ہے، یہ انسان ہے اور ہمیں ان کو بچانے کے لیے جو کچھ ہو سکتا ہے کرنے کی ضرورت ہے۔ وزیر دفاع انیتا آنند نے بھی کچھ ایسا ہی کہا جب انہوں نے تصدیق کی کہ رائل کینیڈین نیوی نے تلاش میں مدد کے لیے ایک سمندری ساحلی دفاعی جہاز روانہ کیا۔ انہوں نے ایک میڈیا بریفنگ میں بتایا، اس وقت ہم جان بچانے کے لیے جو کچھ کر سکتے ہیں کر رہے ہیں اور یہ ہماری سب سے اہم ترجیح ہے۔ چھوٹے جنگی جہاز کے علاوہ کینیڈا نے ایک CP-140 اورورا طویل فاصلے پر چلنے والا گشتی ہوائی جہاز بھی بھیجا ہے، جو سونار سے لیس وائز کو گرا کر پانی کی سطح کے نیچے تلاش کر سکتا ہے، جو سگنل واپس جہاز تک پہنچاتے ہیں۔ دریاسنا کینیڈین کوسٹ گارڈ نے منی وین کے سائز کے ٹائٹن آبدوز میں سوار افراد کو بچانے کے لیے ایک چھوٹا بحری بیڑا بھیجنے کا عہد کیا ہے۔ آف شور سائنس ویسل CCGS جان کیبیوٹ، ہیوی آئس بریکر CCGS ٹیری فاکس اور ملٹری ٹاسک جہاز CCGS این ہاروی اب ریسکیو ٹیم کا حصہ ہیں۔ آنند نے کہا، ہم امریکہ کی حمایت جاری رکھے ہوئے ہیں جو تلاش اور بازیابی کی کوششوں کی قیادت کر رہا ہے۔ ابھی تمام سمت اور معلومات اکٹھا کرنے کے لیے پہنچنے کے لیے اگلے اقدامات کی قیادت امریکہ کر رہا ہے۔ منگل کے روز ریاست ہائے متحدہ کے کوسٹ گارڈ نے کہا کہ ایک بہامین تحقیقی جہاز ڈیپ انرجی آبدوز کی آخری اطلاع شدہ پوزیشن پر پہنچا تھا، اور اس کے بعد جہاز نے دور سے چلنے والی گاڑی کو تعینات کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ یو ایس ایئر نیشنل گارڈ کے ایک C-130 ہرکولیس طیارے نے ان کی تلاش شروع کر دی۔ کینیڈا کی انٹیلیجنس ایجنسیز میں سے ایک نے خبردار کیا ہے کہ روس سے منسلک غیر ریاستی خطرے والے عناصر یوکرین میں جنگ ختم ہونے تک
कनाडा के तेल और गैस के शोबे को नुकसान पहुंचाने की कोशिशें जारी रखेंगे। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कनाडा की इंटेलिजेंस एजेंसीज में से एक ने खबरदार किया है कि रूस से मुंसलिक गैर रियासती खतरे वाले अनासर यूक्रेन में जंग खत्म होने तक कनाडा के तेल और गैस के शोबे को नुकसान पहुंचाने की कोशिशें जारी रखेंगे। ये इंतबाह कम्युनिकेशंस सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के खतरे के ताज़ा तरीन जायजे में मौजूद है, जिसे बुध को आम किया गया। रिपोर्ट में कहा गया है कि हम अंदाजा लगाते हैं कि इस सरगर्मी का मकसद नफसियाती असरात के लिए अहम खिदमात में खलल डालने का बहुत ज्यादा इम्कान है। बिलआखिर यूक्रेन के लिए कनाडा की हिमायत को कमजोर करना, हम अंदाजा लगाते हैं कि ये सरगर्मी तकरीबन यकीनी तौर पर जंग के दौरानिये तक जारी रहेगी और मुमकिन तौर पर बढ़ेगी, क्योंकि रूस हमले की कोशिशें नाकाम हो जाती हैं या यूक्रेन के लिए नई हिमायत का ऐलान किया जाता है। गैर मुल्की सिग्नल्स और साइबर इंटेलिजेंस एजेंसी ने कहा कि अगरचा रूस से मुंसलिक गैर रियासती अनासर अपने क्रिमलिन के जेरे एहतमाम हम मनसबों के मुकाबले में कम नफीस और तकनीकी तौर पर काबिल हो सकते हैं, लेकिन वो फिर भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। हम इस बात का अंदाजा लगाते हैं कि कनाडा में तेल और गैस के शोबे में रूस से मुंसलिक अदाकारों की वजह से तबाही फैलाने वाले वाकये का इम्कान मौजूद है, जिसकी वजह उनके खतरे के लिए ज्यादा बर्दाश्त, उनकी तादाद और सरगर्मी में इजाफा नेस कमजोर अहदाफ की तादाद है, मजमू तौर पर सेक्टर में CSE रिपोर्ट ने कहा। एजेंसी ने कहा कि वो लोग जो कनाडा में तेल और गैस की सप्लाई में खलल डालना चाहते हैं, वो मुमकिन तौर पर रुकावटों जैसे बड़े कतर की पाइपलाइनों के नेटवर्क, ट्रांसफर टर्मिनल्स और रिफाइनिंग की बड़ी सहूलियात को निशाना बनाने की कोशिश कर रहे हैं। खतरे का अंदाजा अमरीकी इंटेलिजेंस दस्तावेजात के अफशा होने के चंद माह बाद सामने आया है, जिसमें बताया गया था कि रूस के हिमायत याफ्ता हैकर्स ने कनाडा के कुदरती गैस की तकसीम के नेटवर्क तक कामयाबी से रसाई हासिल कर ली है। अप्रैल में CSE के कैनेडियन सेंटर फॉर साइबर सिक्योरिटी, जो कि साइबर सिक्योरिटी पर हुकूमत की अथॉरिटी है, ने कहा कि वो इस लीक पर कोई तबसरा नहीं कर सकता। उनके पास तस्दीक शुदा रिपोर्ट है कि एक किरदार कनाडा के अहम इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचाने की सलाहियत रखता है। अमरीकी कर्ज के आदाद शुमार जारी कर दिए गए, जिसके मुताबिक 15 जून तक अमरीका का कर्ज 32,000 अरब डॉलर से जायद है। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। अमरीकी कर्ज के आदाद शुमार जारी कर दिए गए, जिसके मुताबिक 15 जून तक अमरीका का कर्ज 32,000 अरब डॉलर से जायद है। रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी कर्ज चीन, जापान, जर्मनी और बरतानिया की सालाना पैदावार से ज्यादा है और अमरीका यौमिया 2 अरब डॉलर अपने कर्ज का सूद दे रहा है। अमरीकी कर्ज की फीकस औसत 2,44,000 डॉलर है और रवां साल अमरीका का यकम जून से 15 जून तक 572 अरब डॉलर कर्ज बढ़ा है। वाज़ह रहे कि रवां अमरीकी सेनेट ने कर्ज की हद बढ़ाने और बजट में कटौतियों के पैकेज की हतमी मंजूरी भी दी थी। समंदर में लापता होने वाली आबदोज में सयाहों के बचने की उम्मीदें दम तोड़ने लगी। सयाहों के बचने का इम्कान 1% से भी कम है। मजीद जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। समंदर में लापता होने वाली आबदोज में सयाहों के बचने की उम्मीदें दम तोड़ने लगी। सयाहों के बचने का इम्कान 1% से भी कम है। अमरीकी हुकाम ने सर्च ऑपरेशन वसी कर दिया। दूसरी जानब इंसानी हकूक की तंजीमों ने यूनान कश्ती हादसे के मुकाबले में आबदोज लापता होने के वाक़े को ज्यादा मीडिया कवरेज देने की मजम्मत की है। ह्यूमन राइट्स वॉच यूरोप और वस्ती एशिया के एसोसिएट डायरेक्टर जोडिथ सदरलैंड ने कहा है कि कश्ती हादसा और लापता आबदोज वाक़े में हैरत अंगेज और खौफनाक तजाद है। जोडिथ सदरलैंड का कहना है कि दो बहरानों पर वसायल और मीडिया की तवज्जो में तजाद है। उनका कहना है कि कश्ती हादसे के लोगों को मरता छोड़ना और आबदोज अमले को बचाने की हर मुमकिन कोशिश इंसानियत पर धब्बा है। माहिरीन ने खदशा जाहिर किया है कि आबदोज समंदर की तह में बैठ चुकी है, वहां तक पहुंचना नामुमकिन है। सयाहों के बचने का एक ही रास्ता है कि आबदोज खुद समंदर की सतह पर आ जाए। वाज़ह रहे कि सयाहती आबदोज में पाकिस्तानी बाप बेटा समेत 5 अफराद सवार हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमरीकी बहरिया का बचाव का निज़ाम सेंट जॉन्स न्यूफाउंडलैंड पहुंच गया, मगर अभी तक शुमाली बहरे ओकियानूस में आबदोज वाले मकाम के लिए रवाना ना हो सका। अमरीकी बहरिया का बचाव का निज़ाम समंदर की तह के नीचे से अशिया को तलाश करने की सलाहियत रखता है। अमरीकी कोस्ट गार्ड के मुताबिक सुनाई देने वाली आवाज़ों का कोई नतीजा नहीं निकला। अभी तक वाज़े नहीं है कि आबदोज का क्या हुआ, उसका राब्ता क्यों टूट गया। अमरीकी बहरिया के अहलकार भी समंदर की तह में नहीं जाते, क्योंकि सतह समंदर के मुकाबले में तह में दबाव 400 गुना बढ़ जाता है। अमरीकी कोस्ट गार्ड के कप्तान का कहना है कि वक्त की कमी के साथ रेस्क्यू ऑपरेशन का दायरा वसी किया है। टाइटन अमले की बाहिफाजत वापसी के लिए तमाम मयसर वसाइल इस्तेमाल कर रहे हैं। लापता आबदोज में मारूफ पाकिस्तानी बिजनेसमैन शहजादा दाऊद और उनके बेटे सुलेमान दाऊद समेत 5 अफराद सवार हैं। ये लोग 18 जून को टाइटैनिक का मलबा देखने के लिए कनाडा के इलाके
न्यूफाउंडलैंड से आबदोस के सफर पर रवाना हुए थे। टैक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैक टीवी। Views are precisely perspective.